अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के करम से सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक ऐसे पावरफुल कहवे की रेसिपी शेयर करने आई हूँ जो कि आपके जिस्म में होने वाली तमाम बीमारियों को हराने की ताकत रखता है। मौसमियाती तब्दीली या फिर फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से होने वाली तमाम बीमारियाँ जैसा कि सर दर्द, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, गले की खराबी, सीने की जकड़न जैसी बीमारियों को चुटकी में दूर भगाता है। ये खालिसतन देसी और जादुई नुस्खा है। इसके बहुत सारे और भी फ़वाइद हैं, मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस जादुई कहवे को बनाने के लिए जो चीज़ें हमें दरकार हैं उसमें है एक लहसुन का जवा, छोटे छोटे 2 टुकड़े अदरक के, एक टुकड़ा दालचीनी का, छोटा सा टुकड़ा मिलट्ठी का और 5 से 6 लौंग और 4 से 5 अदद हरी इलायचियाँ। अब ये चीज़ें ऐसी हैं जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सेहत का ख़जाना है ये तमाम चीज़ें। बनाना कैसे है आइए मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक सॉस पैन चढ़ाया है चूल्हे पे। मैं इसमें शामिल कर दूँगी 2 कप पानी। मुझे 1 कप कहवा बनाना है तो मुझे 2 कप पानी डालना होगा। अगर आपको 2 कप बनाने हैं तो फिर आपने सॉस पैन में 4 कप पानी शामिल करना है। सबसे पहले आपने पानी को उबलने देना है। जब पानी में उबाल स्टार्ट हो जाए तो फिर आपने तमाम चीज़ें इसमें शामिल कर देनी है जो अभी मैंने आपको दिखाई हैं सिवाय मिलट्ठी के। ये एक लकड़ी होती है, हर्ब होती है, इसको थोड़ा सा कूट के डालें ताकि पानी जो है वो इसके अंदर जाए और इसकी अफादियत बाहर आए। अब आपने फ्लेम को मीडियम पे करके इस कहवे को पकने देना है। इतनी देर पकाएंगे जब तक कि 2 कप पानी से कम होकर 1 कप पानी ना रह जाए, ठीक है। और किसी चम्मच की मदद से इसमें इस तरह मिक्सिंग भी करते रहें, फेंटते भी रहें, ठीक है जी। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको मिलट्ठी का बताती चलूँ। मिलट्ठी जो है नज़ला ज़ुकाम में आराम तो पहुंचाती ही है, साथ साथ ये बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। अगर आपको हेयर फॉल का प्रॉब्लम है तो आप सिर्फ और सिर्फ 1 हफ्ता इसके मुसलसल इस्तेमाल से हेयर फॉल को ख़त्म कर सकते हैं। ना सिर्फ आपका हेयर फॉल ख़त्म होगा बल्कि साथ साथ आपके बाल मजबूत, चमकदार और सेहतमंद भी हो जाएंगे। साथ के साथ ये स्किन वाइटनिंग का काम भी करती है, वेट लॉस में बहुत हेल्प करती है। मुझे इसके हज़ारों फ़वाइद का इल्म है लेकिन यहाँ पर बताना इम्पॉसिबल है क्योंकि टाइम बहुत लिमिटेड होता है। जो अदरक का इस्तेमाल हमने इस कहवे में किया है ये हमारे दिल की सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। हमें किसी भी क्रॉनिक पेन से रिलीफ देती है। बहुत अच्छा पेन किलर है ये। एंटी कैंसर है, शुगर के लेवल को रेगुलेट करती है और डायरिया में भी बहुत काम आने वाली चीज़ है ये। एक और चीज़ हमने कहवे में इस्तेमाल की वो है गार्लिक यानी कि लहसुन। लहसुन के भी बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये आपके कोलेस्ट्रॉल को लो करता है, एंटी कैंसर है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटीऑक्सीडेंट है। अगर आपको दांतों में दर्द है या दांतों में कोई इन्फेक्शन है तो आप लहसुन के इस्तेमाल से दांतों के दर्द से, दांतों के इन्फेक्शन से निजात पा सकते हैं। इसके अलावा हमने लौंग का इस्तेमाल किया है अपने इस जादुई कहवे में। ये आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल को मेनटेन करता है, आपके लिवर की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है ये, आपकी स्किन की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है ये, आपके बालों की सेहत के लिए बहुत मुफीद है। और हमने इस कहवे में डाला है सिनेमन स्टिक को। सिनेमन स्टिक के भी अनगिनत फ़वाइद हैं। आप ये देखें कि ये हमारी वेट लॉस में बहुत काम आता है। ये किसी भी इन्फेक्शंस के साथ फाइट कर सकता है, आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, आपकी मेमोरी को बूस्ट करता है। जो सबसे अच्छी बात है सिनेमन स्टिक की वो ये है कि इससे आपकी यादाश्त बढ़ जाती है, यादाश्त स्ट्रॉन्ग होती है। और हमने इस कहवे में हरी इलायचियों का इस्तेमाल भी किया है। हरी इलायचियाँ जो है वो एक थ्रोट इन्फेक्शन, जो गले की शदीद किस्म का इन्फेक्शन होता है ना, जिससे ना कुछ खा सकते हैं ना पी सकते हैं, तो ये आपके थ्रोट इन्फेक्शन को बेहतर करता है। गले की खराबी होती है, जो सीने की जकड़न होती है। इसके अलावा ये एंटी डिप्रेशन है। अगर आप डिप्रेशन में हैं, किसी परेशानी में हैं, आप अगर इलायची खा लेंगे, चबा लेंगे तो आपके मूड पे बहुत खुशगवार असर पड़ेगा। आप एकदम से बिल्कुल ताज़ा दम फील करेंगे, फ्रेश फील करेंगे, ठीक है जी। मिठास के लिए मैं इसमें शामिल कर दूंगी मिश्री का यानी कि रॉक शुगर। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ढेला डाला है मिश्री का, तकरीबन 1 टेबल स्पून के बराबर होगा ये। अगर आपको खुदा न खास्ता डायबिटीज़ है तो फिर आप मिश्री को अवॉइड करके कहवे को एज इट इज़ ही कंज्यूम करें, क्योंकि जो मिलट्ठी है उसका फ्लेवर भी हल्का फुल्का सा मीठा ही होता है। और जो मैंने इसमें धागे वाली मिश्री डाली है इसके भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये आपके गले की खराश को, सीने की जकड़न को, खांसी को, नज़ला ज़ुकाम को, जो पुरानी खांसी दमे की सूरत इख्तियार कर जाती है उससे बहुत जल्द रिलीफ देती है। इसके अलावा ये हमारी मेमोरी को इन्हांस करती है यानी कि शार्प करती है हमारी मेमोरी को और हमारे स्ट्रेस लेवल को कम करती है। यानी कि ये जो कहवे की रेसिपी मैंने आपको दी है इसमें एक जादू है। इसमें ऐसा जादू है कि ये दुनिया की हर बीमारी को दूर करने में आपके लिए मददगार साबित होगा। जब तक स्मोक का प्रॉब्लम चल रहा है या फिर खुश्क सर्दी है तो आप डेली इस कहवे को कंज्यूम करें और अपने बच्चों को भी दें। बच्चों को बड़ी बड़ी गंदी बीमारियों से बचाएं, उनको डॉक्टरों की महंगी और हाई पोटेंसी दवाइयों से बचाएं। 10 साल से कम उम्र के बच्चों को आप ये हाफ कप दिन में एक बार
बार दे सकते हैं। अगर बच्चे 10 साल से बड़ी उम्र के हैं तो फिर आप दिन में एक बार उनको ये कहवा लाजमी दें। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जो भी परेशानियां हैं, जो भी बीमारियां हैं, वो चुटकी बजाते ही दूर हो जाएंगी। बस आजमाइश शर्त है, आप एक बार इसको लाजमी आजमाएं। इंशाल्लाह ताला आप मुझे दुआओं में याद रखेंगे हमेशा। आप जब भी ये कहवा बनाएंगे आपको हैरान कुन रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो चलती हूँ, आज के लिए इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी किसी और अमेजिंग और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का रखें ढेर सारा ख्याल, मुझे रखें दुआओं में याद। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।